तो गाइस आप लोग देख सकते हो उस्मान खा रहा है हल्दीराम की बुगीस। उस्मान की गाड़ी रखी हुई है, ये गाड़ी ये है, ये गाड़ी ये है और ये कार है P99 कार। इसमें एक शेर एक मगरमच्छ है, ये मट्टी ढोने का काम आएगी उस्मान के। और ये कंटेनर है RD कंटेनर। ये उस्मान मुस्कुरा रहा है।